जय श्री राम भक्तजनों। आशा करता हूँ कि आपको पहले की वीडियोज़ पसंद आई होंगी, जिसमें मैंने श्री रामचरितमानस का संक्षिप्त परिचय, जैसे कितने दोहे, कितने छंद, श्लोक तथा चौपाइयाँ आदि बताई थी और बालकांड प्रारंभ से दोहा नंबर 5 तक का पाठ हिंदी अनुवाद सहित किया था। आज मैं इस वीडियो में दोहा नंबर 6 से 10 तक का पाठ करूँगा। अगर आपने पहले की वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो कृपया लिंक, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, पर जाकर देख लें। और अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो हमारे वीडियोज़ को लाइक और शेयर ज़रूर करें और श्री रामचरितमानस का पाठ लगातार देखते रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं आज का पाठ। जय श्री राम। दोहा। जड़ चेतन गुण दोष में विश्व कीन करतार, संत हंस गुण गहाहि पये परिहरि बारी विकार। अर्थ। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। चौपाई। अस विवेक जब देई विधाता, तब तजि दोष गुण ही मनुराता। काल सुभाव करम बरियाई, भले प्रकृति बस चुकई भलाई। अर्थ। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। चौपाई। सो सुधारि हरिजन जि मिले ही, दलि दुख दोष विमल जसु देहि। खलउ करहि भल पाई सुसंगु, मिटई न मलिन सुभाउ अभंगु। अर्थ। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग ना होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। चौपाई। लखि सुबेश जग बंचक जेऊ, बेश प्रताप पूजियहि तेऊ। उगरहि अंत न होई निबाहु, काल ने मिजिमि रावण राहु। अर्थ। जो वेशधारी ठग हैं, उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक ना एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे कालनेमी रावण और राहु का हाल हुआ। चौपाई। किएउ कुबेशु साधु सन मानु, जिमि जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति लाहु, लोकहु वेद विदित सब काहू। अर्थ। बुरा भेष बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जाम्बवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। चौपाई। गगन चढ़ई रज पवन प्रसंगा, की चहि मिलई नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिरहि राम देहि गनिगारी। अर्थ। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीच नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। चौपाई। धूम कुसंगति कारिख होई, लिखिए पुराण मंजु मसी सोई। सोई जल अनल अनिल संघाता, होई जलद जग जीवन दाता। अर्थ। कुसंग के कारण धुआं कालिख कहलाता है, वही धुआं
सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है, और वही धुआं जल, अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। दोहा। ग्रह भेषज जल पवन पट, पाई कुजोग सुजोग, होहि कुबस्तु सुबस्तु जग, लखहि सुलक्षण लोग। अर्थ। ग्रह, औषधि, जल, वायु और वस्त्र, ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। दोहा। सम प्रकाश तम पाख दुहूँ, नाम भेद विधि कीन्ह, शशि शोषक पोषक समुझी, जग जस अपजस दीन। अर्थ। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया। दोहा। जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राम मैं जानी, बंदहूँ सबके पद कमल, सदा जोरि जुग पानी। अर्थ। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राममय जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। दोहा। देव दनुज नर नाग खग, प्रेत पितर गंधर्व, बंदहूँ किन्नर रजनिचर, कृपा करहूँ अब सर्व। अर्थ। देवता, दैत्य, मनुष्य, नाग, पक्षी, प्रेत, पितर, गंधर्व, किन्नर और निशाचर, सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। चौपाई। आकर 4,84,000 जाति जीव जल थल नभ बासी, सिय राम मैं सब जग जानी, करऊँ प्रणाम जोरि जुग पानी। अर्थ। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वेदज, अंडज, उद्भिज, जरायुज जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीताराम में जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। चौपाई। जान कृपा कर किंकर मोहू, सब मिल करहूँ छाड़ छल छोहू, निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, ताते विनय करऊँ सब पाही। अर्थ। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसीलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। चौपाई। करन चहूँ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरि चरित अवगाहा, सूझ न एकौ अंग उपाऊ, मन मति रंक मनोरथ राऊ। अर्थ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा है। चौपाई। मति अति नीच ऊंची रुचि आछी, चाहिए अमीय जग जुरई न छाछी, छमी हहि सज्जन मोरि ढिठाई, सुनी हहि बाल बचन मन लाई। अर्थ। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। चौपाई। जौं बालक कह तो तरि बाता, सुनहि मुदित मन पितु अरु माता, हंसी हहीं कूर कुटिल कुबिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। अर्थ। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता
उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर, कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, हंसेंगे। चौपाई। निज कबित कहीं लाग ननी का सरस हो अथवा अति फीका, जे पर भनिति सुनत हर शाही, ते बर पुरुष बहुत जग नाही। अर्थ। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता जिसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं हैं। चौपाई। जग बहु नर सर सरि सम भाई, जे निज बाढ़ी बढ़हि जल पाई, सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखी पूर विधु बाढ़ई जोई। अर्थ। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक विरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। दोहा। भाग छोट अभिलाष बड़, करऊं एक विश्वास, पै हहीं सुख सुनि सुजन सब, खल करी हहीं उपहास। अर्थ। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। चौपाई। खल परिहास होई हित मोरा, काक कहीं कल कंठ कठोरा, हंसहि बकदा दुर्चात कहीं, हंसहि मलिन खल बिमल बत कही। अर्थ। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कौवे तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। चौपाई। कबित रसिक न राम पद नेहु, तिन्ह कहाँ सुखद हास रस एहु, भाषा भनिति भोरी मति मोरी, हंसी बेजोग हंसे नहीं खोरी। अर्थ। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है, हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं। चौपाई। प्रभु पद प्रीति न सामुझनी की, तिन्हि कथा सुनि लागी फीकी, हरिहर पद रति मति न कुतर की, तिन्ह कहूँ मधुर कथा रघुबर की। अर्थ। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और ना अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्रीहरि भगवान विष्णु और श्रीहर भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्रीहरि हर में भेद की या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। चौपाई। राम भगति भूषित जिय जानी, सुनी हहीं सुजन सराही सुबानी, कभी न हो नहीं बचन प्रबीनु, सकल कला सब विद्याहीनु। अर्थ। सज्जनगण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ, ना वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। चौपाई। आखर अर्थ अलंकृति नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना, भाव भेद रस भेद अपारा, कबित दोष गुण विविध प्रकारा। अर्थ। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। चौपाई। कबित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य काऊं लिखी कागद कोरे। अर्थ। इनमें से काव्य संबंधी
एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है। यह मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथपूर्वक सत्य सत्य कहता हूँ। दोहा। भानिति मोरि सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुनिहि सुमति, जिनके विमल विवेक। अर्थ। मेरी रचना सब गुणों से रहित है। इसमें बस जगत प्रसिद्ध एक गुण है। उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष, जिनके निर्मल ज्ञान हैं, इसको सुनेंगे। चौपाई। एहि महा रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जेहि जपत पुरारी। अर्थ। इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है, जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जपा करते हैं। चौपाई। भनिति विचित्र सुख विकृत जो, राम नाम बिनु सोह न सोऊ। विधु बदनी सब भांति संवारी, सोह न बसन बिना बर नारी। अर्थ। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती। चौपाई। सब गुण रहित कुक विकृत बानी, राम नाम जस अंकित जानी। सादर कहाहि सुनहि बुध ताही, मधुकर सरिस संत गुण ग्राही। अर्थ। इसके विपरीत कुकवि की रची हुई सब गुणों से रहित कविता को भी राम के नाम एवं यश से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदरपूर्वक कहते और सुनते हैं, क्योंकि संत जन भंवरे की भांति गुण ही को ग्रहण करने वाले होते हैं। चौपाई। यद्यपि कबित रस एकौ नाही, राम प्रताप प्रगट एहि माही। सोई भरोस मोरे मन आवा, कहीं न सुसंग बड़प्पनु पावा। अर्थ। यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले संग से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया। चौपाई। धूमऊ तजई सहज करु आई, अगरु प्रसंग सुगंध बसाई। भनिति भदेश वस्तु भली बरनी, राम कथा जग मंगल करनी। अर्थ। धुआं भी अगर के संग से सुगंधित होकर अपने स्वाभाविक कड़ुएपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य भद्दी है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाली राम कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है। इससे यह भी अच्छी ही समझी जाएगी। छंद। मंगल करनि कलिमल हरनि, तुलसी कथा रघुनाथ की। गति कूर कविता सरित की, ज्यों सरित पावन पाथ की। प्रभु सुजस संगति, भनिति भली होई। सुजन मन भावनी, भव अंग भूति मसान की। सुमिरत सुहावनी पावनी। अर्थ। तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी की कथा कल्याण करने वाली और कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी इस भद्दी कविता रूपी नदी की चाल पवित्र जल वाली नदी गंगा जी की चाल की भांति टेढ़ी है। प्रभु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से यह कविता सुंदर तथा सज्जनों के मन को भाने वाली हो जाएगी। श्मशान की अपवित्र राख भी श्री महादेव जी के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र करने वाली होती है। दोहा। प्रिय लागिहि अति सबहि मम, भनिति राम जस संग। दारु विचारु की करई को, बंदिय मलय प्रसंग। अर्थ। श्री राम जी के यश के
संग से मेरी कविता सभी को अत्यंत प्रिय लगेगी। जैसे मलय पर्वत के संग से काष्ठ मात्र चंदन बनकर वंदनीय हो जाता है, फिर क्या कोई काठ की तुच्छता का विचार करता है। दोहा। श्याम सुरभिपय बिसद अति गुणद करहि सब पान, गिरा ग्राम्य सिय राम जस गावहि सुनहि सुजान। अर्थ। श्यामा गौ काली होने पर भी उसका दूध उज्ज्वल और बहुत गुणकारी होता है, यही समझकर सब लोग उसे पीते हैं। इसी तरह गंवारू भाषा में होने पर भी श्री सीताराम जी के यश को बुद्धिमान लोग बड़े चाव से गाते और सुनते हैं। चौपाई। मणि मानिक मुक्ता छवि जैसी, अहि गिरि गज सिर सोह न तैसी, नृप किरीट तरुणी तनु पाई, लहहि सकल शोभा अधिकाई। अर्थ। मणि माणिक और मोती की जैसी सुंदर छवि है, वह सांप, पर्वत और हाथी के मस्तक पर वैसी शोभा नहीं पाती। राजा के मुकुट और नवयुवती स्त्री के शरीर को पाकर ही ये सब अधिक शोभा को प्राप्त होते हैं। चौपाई। तैसे ही सुकवि कवित बुध कहहीं, उपजहीं अनत अनत छवि लहहीं, भगति हेतु विधि भवन बिहाई, सुमिरत सारद आवति धाई। अर्थ। इसी तरह बुद्धिमान लोग कहते हैं कि सुकवि की कविता भी उत्पन्न और कहीं होती है और शोभा अन्यत्र कहीं पाती है, अर्थात कवि की वाणी से उत्पन्न हुई कविता वहाँ शोभा पाती है जहाँ उसका विचार प्रचार तथा उसमें कथित आदर्श का ग्रहण और अनुसरण होता है। कवि के स्मरण करते ही उसकी भक्ति के कारण सरस्वती जी ब्रह्मलोक को छोड़कर दौड़ी आती हैं। चौपाई। रामचरित सर बिनु अनवाए, सो श्रम जाई न कोटि उपाए, कवि को विदयस हृदय विचारी, गावहीं हरि जस कलिमल हारी। अर्थ। सरस्वती जी की दौड़ी आने की वह थकावट रामचरित रूपी सरोवर में उन्हें नहलाए बिना दूसरे करोड़ों उपायों से भी दूर नहीं होती। कवि और पंडित अपने हृदय में ऐसा विचार कर कलयुग के पापों को हरने वाले श्री हरि के यश का ही गान करते हैं। चौपाई। कीन्हे प्राकृत जन गुण गाना, सिर धुन गिरा लगत पछिताना, हृदय सिंधु मति सीप समाना, स्वाति शारदा कहाहि सुजाना। अर्थ। संसारी मनुष्यों का गुणगान करने से सरस्वती जी सिर धुनकर पछताने लगती हैं कि मैं क्यों इसके बुलाने पर आई। बुद्धिमान लोग हृदय को समुद्र, बुद्धि को सीप और सरस्वती को स्वाति नक्षत्र के समान कहते हैं। चौपाई। जौं बरसई बर बारी विचारू, होहि कवित मुक्ता मनि चारू। अर्थ। इसमें यदि श्रेष्ठ विचार रूपी जल बरसता है तो मुक्तामणि के समान सुंदर कविता होती है।